ए लो, तुम भी लो। अरे मोन्टू, मैं तो तेरा दोस्त हूँ, तू मुझे क्यों बात दिया? अरे तू झूठ बोल रहा है, तेरा पीछे तो एक पंख लगा है, तू मेरा दोस्त कभी नहीं हो सकता, मैं तुझे मार डालूंगा। अरे पोल्टू, मैं तो तुम्हारे चाचा हूँ, तुम मुझे क्यों बात दिया? अरे तुम मेरा चाचा कभी नहीं हो सकते, क्योंकि तुम्हारे पीछे एक पूंछ है, मैं तुझे भी मार डालता हूँ। अरे बेटा, मैं तो तेरा पापा हूँ, मुझे क्यों बात दिया? अरे तुम मेरे पापा कभी नहीं हो सकते, तुम्हारे असली रूप देख के सबका होश उड़ जाएगा। लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग का पैसा चाहिए या अपने मम्मी का प्यार? जो मम्मा से प्यार करते हो वो लोग वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट पे आई लव मम्मा लिख दो, मैं तुझे भी मार डालता हूँ। लाइक करो।